जिन लोगों की मकान या झुग्गी झोपड़ियाँ तोड़ दी गई हैं और इस वजह से उनको ये कहा जा रहा है कि वो यहाँ नहीं रहते, ये ठीक नहीं है, ये गलत है। अगर वो कहीं और रह रहे हैं तो दूसरी बात है, लेकिन अगर उनके पास कोई और जगह रहने की नहीं है और वो उसी जगह पर जहाँ उनके मकान या उनके झुग्गी झोपड़ियाँ थी वो वहीं कोई तंबू लगाकर या कोई टेंट लगाकर या कोई टेम्परेरी झुग्गी उग्गी बनाकर वहाँ रह रहे हैं, तो उनकी रहने का स्थान वही है और उनका एड्रेस वही है, उनका कोई दूसरा एड्रेस हो नहीं सकता। तो चुनाव आयोग का ये कहना कि आपने यहाँ से शिफ्ट कर लिया है, ये तो बिल्कुल गलत है। ये इसके बारे में तो और दो राय हो ही नहीं सकती।